જીલુભાઈ નામના ઝડપી પાડ્યો હતો તેની એકસો ચોપન બેંક એકાઉન્ટની વિગતો અને અન્ય વાંધાજનક દસ્તાવેજો મળી આવ્યા હતા આ તપાસના આધારે પોલીસ કમિશનર અનુપમસિંહ ગેહલોતની સૂચનાથી નાસ્તા ફરદા આરોપીઓને શોધવા માટે ખાસ ટીમો બનાવવામાં આવી હતી પોલીસે ટેકનિકલ વર્કઆઉટના આધારે ચાર આરોપીને ઝડપી પાડ્યા હતા સુરત સાયબર પોલીસે લોકોને અપીલ કરી છે કે કમિશનની લાલચમાં આવીને પોતાના બેંક એકાઉન્ટ કોઈને વાપરવા આપવા નહીં આવા ખાતાઓનો ઉપયોગ સાયબર ફ્રોડમાં થતો હોય છે અને તેની સંપૂર્ણ જવાબદારી એકાઉન્ટ હોલ્ડરની હોય છે જે તેમને ગુનેગાર બનાવી શકે છે હાલ ધરપકડ કરી વધુ તપાસ હાથ ધરી છે पिछले साल के पिछले वर्ष के दसवा महीना में सूरत शहर साइबर सेल द्वारा अमरोली विस्तार में एक रेड करने में आई थी कोसाड़ आवास में जिसमें मुख्य आरोपी प्रवीण दादल को अरेस्ट करने में आया था और उसके पास उसके पास से हमको एक चौपन, बैंक अकाउंट के किट वगैरह मिले थे फिर हमने जब उसमें आगे तपास की तो हमने चार नाश्ता प्रद आरोपियों का नाम खोला था उन चारों चार आरोपियों को हमने एक ऑपरेशन संयुक्त ऑपरेशन किया जिसमें पच्चीस पुलिस की टीम और आर देसाई साहब के नेतृत्व में रात में एक साथ चारों आरोपियों को हमने अरेस्ट किया उनके पास उनके पास जो जितने बैंक अकाउंट्स थे उनका जब हमने आंकड़ा निकाला है तो हमें पता चला है कि टोटल दो करोड़ के ट्रांजेक्शन उन अकाउंट्स में हुए हैं और उसके साथ साथ टोटल चार सौ दस एनजीसीआरपी उन अकाउंट्स के सामने दर्ज हुई हुई है ये जो आरोपी है ये लोग जो बैंक अकाउंट खुद के नाम पर खुलवाते थे सेविंग बैंक अकाउंट और करंट अकाउंट दोनों और इन सभी तो बैंक अकाउंट्स को ये लोग कमीशन के लिए मतलब कमीशन लेने के हिसाब से प्रवीण दादल को देते थे जो हमारा मुख्य आरोपी था जिसको हमने रेड के दरमियान पकड़ा था और जो कमीशन का अमाउंट है वो सेविंग बैंक अकाउंट के लिए तीस हजार रूपया फिक्स था और अकाउंट के लिए एक लाख रुपया ये लोग रूपया थे इनको ये सबके अपने अपने घर से पकड़ा गया रात को जब सो रहे थे तब ये लोग जो है कम पढ़े लिखे हैं ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है और ये लोग खुद के नाम पे अकाउंट खोल के एक एक्स्ट्रा एडिशनल इनकम के हिसाब से ये लोग ने प्रवीण प्रवींद का काम का किया है